Welcome to Dr. Ramesh K. Goyal. He is the Vice Chancellor of Delhi Institute of Pharmaceutical Sciences and Research University. This is one of the reputed universities in India. Now we are coming to our next episode, New Drug Discovery from Ayush System. Sir, dear sir, I would like to know how you people are working in this field to fight with the COVID and other related diseases. Okay, see. Our university is known for the herbal drug research and we have been doing it. Now another thing I would like to point out that in 2018 we had a conference on the herbal drugs and at that time Honorable Chancellor Sri Anil Baijalji asked to explore the biodiversities of Delhi and also Andaman and Nicobar and various other places, which we did in the in succession. And at the time when this COVID started, I am talking about the first week of the March, we were discussing about the herbals and we started with that. We had a meeting with Professor Babu in the Aravali Hill Biodiversity there itself, and we found that around 8 plants can be thought about. And after deliberations, we shortlisted 6 plants. And out of those 6 plants, we did the extractions, what you are seeing here. After the extractions, we also saw the phytoconstituent present. We have not isolated, but there are reports. Now, based on those reports, we narrowed down finally to 2, Solanum nigrum and Euphorbia prostrata. These are the 2 plants. The common name, I will ask my colleague. This is so what happens? So one is that we want to find out a real good plant. Second thing is, we are in touch with the Ayush. In the sense that we keep track of what are the developments happening. So Ayush recommended a kadha with 4 constituents: tulsi, cinnamon, the pipra, that is the kali mirch, what we say, and the fourth consumer, the ginger. Now, when we did the studies that what are the phytoconstituent reported, what are the pharmacological actions reported, we found that while these 2 are definitely excellent, we had a feeling that like plant like buleti can be another one which can be added here easily. So, we are trying to come out with a kadha also in a standardized form, considering the reports which are coming from the worldwide on the symptoms, on what this disease is producing and what may be the requirement. This is our approach, and the same approach we have utilized for the immunity. So details of some of the plant will be told by our colleagues. Keeping the rapid increase of coronavirus, do you think these medicine will be act as a rambaan to minimize the corona new cases? As far as this is a truth, ultimately Ayush will be the answer. The Ayurvedic drugs or the whatever the traditional systems of medicine will be the answer. As such, even the new drugs which have emerged all over, I am talking of the centuries, the basis has been the plants only. So this is a truth. But at the same time, my approach is that we cannot wait for a long time. So our approach is, with the literature available, like what our government has given permission to, like Ashwagandha, very good. It has to be done that way. Because if like 4-hydroxychloroquine can be there, these also can be immediately tried. But since the virus is new reports are coming, we have to see and keep on debating on whatever new reports are coming and apply the technology, like technology of bioinformatics, technology of iogenomics, or if it is not genomic, but at least try to see that the phytoconstituent reported or pharmacology which is reported matches with the requirement of the COVID. This is but my very unfortunate, the government agencies
not keeping proper concern to invent or promote such type of herbal and medicine therapy to fight against the corona. Is it right? No, I will not agree. They have been trying. Yes, some of the expertise, I mean, like we are also involved, and it should be a little more open debates for those who are actually working in this. But sir, it is still a matter of debate whether allopathy or this herbal will tackle firstly to corona patients. See, as far as today's time is concerned, everybody believes in the evidence based. There was evidence for the modern allopathic medicine. That's why it was accepted. But the data through the Ayurvedic has to come out that no, when we have used this kadha, can we document it that yes, it prevented? It is a difficult, but that planning has to be done. When we give immunobooster after the first exposure, those who were taking and those who were not taking, is there any difference coming out? If these type of studies are done and the data keeps on floating, things will be different. Can you list out some of the medicine that is already invented or discovered by Dipsuru and that is available in the open market? As far as Dipsuru is concerned, we cannot claim that we have discussed, but there was a unit, ophthalmic pharmacology unit. Now, in ophthalmic pharmacology, in eye research, one of the thing is glaucoma. Now, glaucoma to general public means increase in intraocular pressure. But it is not so. There are other, the retina which gets degenerated. So, a drug which not only lowers pressure, but decreases the degeneration of retina. Those studies were done and there were 6 patents. Professor S.K. Gupta was involved. Now, I don't remember exactly those names of those drugs, but there is a formulation and when I joined, within 1 year, I got a letter from Canada that can you share this technology and we will try to see that we introduce in the patients of glaucoma. So, likewise, for diabetic cardiomyopathy also several studies were done. For diabetic drugs, that is what done. But as often I cannot claim that no, we have really produced this drug. But we hope to do that in this coming year and it will be for sure. As far as quality concern, whatever product are available in the market, whether it is by the Baba Ramdev or whether it is by other Ayurvedic company like Dabur and others. How much your quality is far better than the others? See, as I told you, we have not come out directly right now. So, to claim like this will be wrong. But yes, we intend to do. And especially in COVID, we started very timely the work. Within 6 to 8 months, we will be in a position to give you for sure. But those which are literature based and which are preliminary work based, which is already done on what we call sort of a repurposing, the way in which the 4-hydroxyquinoline can repurposing. Come. It is a matter of trust of the company. The moment they come, within two months also the things can be there. Have any company associated with you or collaborated yes. with you to go yes. ahead with this moment? Yes. And will it cost effective? It will be cost effective. How much? As per your assumption. See, cost effective prediction whatsoever. In the quality concern and the in the concern in the other than see, compared to other markets. See, when we are trying to find out medicines, if it is a routine medicine, it is definitely going to be less. See, the cost cannot be just taken into consideration. Question is, can we really treat it? So in these times, in the bad circumstances, the COVID period, I must hope the government must be helping you people to promote such activities. See, am I right? The very fact this is a government institution, we are having freedom to work, we have a staff to work, that itself is quite enough. And yes, we are exploring to get more funding also, and that will be there. So can we say this is one of the major achievements by the Dipsuru in the field of yes. inventing the herbal medicine? Yes. Against the COVID-19? Yes, it will be and it is continuing. Thank you.
थैंक यू सर. थैंक यू. नाउ वी हैव डॉक्टर महावीर. ही इज अ असिस्टेंट प्रोफेसर इन डिपार्टमेंट ऑफ फार्माकोग्नोसेंस एंड फार्माकेमिस्ट्री. सो नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट आवर नेक्स्ट एपिसोड. द टॉपिक इज न्यू ड्रग्स डिस्कवरी फ्रॉम आयु सिस्टम. वी आर फीलिंग वेरी वेल टू अनाउंस दैट डिप्सरू हैज अचीव्ड वन ऑफ द मेजर एक्टिविटी टू इन्वेंटेड एंड डिस्कवर्ड न्यू हर्ब्स एंड मेडिसिन टू फाइट और मिनिमाइज द कोरोना केसेस. डॉक्टर महावीर जी, आप क्या बताना चाहेंगे कि जैसे हमारे वाइस चांसलर साहब प्रोफेसर गोयल ने बताया कि हम लोगों ने डिप्सरू की ओर से कोविड की फाइट के क्रम में एक नए हर्बल मेडिसिन को ईजाद किया है जो बहुत जल्द ही आम पब्लिक के लिए भी उपलब्ध होंगी, तो क्या उसमें कौन कौन से ऐसे तरीके तकनीकी ईजाद किए गए हैं और कौन कौन ऐसे पौधों से आपने तैयार किया है? वो ट्रेडिशनल पौधे का नाम बताते हुए आप इसके पूरे बनाने की प्रक्रिया का एक संक्षेप में वर्णन करना करें. थैंक यू वेरी मच. जैसा कि हमारे ऑनरेबल वाइस चांसलर सर ने बताया था कि जब ये कोरोना की एंट्री हुई थी हमारे इंडिया में इन द मंथ ऑफ मार्च, स्पेशली जब वो लॉकडाउन पीरियड हमारा अनाउंस हुआ था फ्रॉम द 24th of March, तो उससे दो दिन पहले हमने हमारी टीम के साथ, इसमें हमारे ऑनरेबल वाइस चांसलर डॉक्टर जसीला मस्जिद एंड माइसेल्फ, विजिटेड द अरावली बायोडाइवर्सिटी पार्क. वहाँ पे जो वहाँ के साइंटिस्ट हैं एंड जो हमारे वहाँ के बायोडाइवर्सिटी इंचार्ज है, उनके हमारे साथ एक्सटेंसिव मीटिंग हुई. उस मीटिंग में हमने कुछ जो प्लांट्स हैं वो कंक्लूड किए, जो कि स्पेसिफिकली उनका जो रोल होता है एंटीवायरल होता है. उन्होंने टीम ने हमें सजेस्ट किया कि आप इन प्लांट को लेके आगे स्टडी कीजिए. साइमल्टेनियसली उन सिक्स मतलब जो प्लांट थे उनके साथ साथ हमने हमारे जो PhD स्कॉलर्स हैं उनको भी हमने साथ लेते हुए जो बहुत सारे प्लांट्स होते हैं, क्योंकि मेडिसिनल प्लांट्स बहुत सारे अवेलेबल हैं, लेकिन जो पैथोफिजियोलॉजी कोरोना की है, जो डिजीज़ है, उसमें हमारे प्लांट्स कैसे यूजफुल हो सकते हैं. लेकिन उसमें हमने ये खास ही ध्यान रखे कि वो प्लांट्स एज ए न्यूट्रास्यूटिकल हो या एडिबल हो, मतलब जिसको मतलब एक आम पब्लिक भी उसका यूज़ कर सके. तो साइमल्टेनियसली हमारी जो मतलब कह सकते हैं लिटरेचर बेस्ड रिसर्च जो है और कंप्यूटर बेस्ड रिसर्च जो कह सकते हैं हमारी इंसिलिको बेस्ड रिसर्च, दो तरह से चली. सिक्स प्लांट्स जो हमारे बायोडाइवर्सिटी ने हमें क्या कहते हैं जो हमें बताए थे, और साथ के साथ वो प्लांट्स जो कॉमन है जो हमारी टीम ने एक्सप्लोर किए. तो पहला जो हमारा था सिक्स प्लांट का, तो उसका हमने एक्सटेंसिव लिटरेचर सर्च किया. साइन डायरेक्ट या साइन पॉइंट का नाम बता सकते हैं? यस सर, मैं उसी पे आना चाह रहा हूँ. तो उस प्लांट में जो छः प्लांट थे उसमें सबसे पहले आता है हमारा एकल्फे इंडिका, देन लेंटेना कमारा, रिसिनस कम्युनस, देन प्रोटोन बन पॉल्डियम, देन सोलेनम नाइग्रम एंड रिसिनस कम्युनस. तो ये छः प्लांट जो है हमारे बायोडाइवर्सिटी ने बताए. उसके बाद हमने लिटरेचर सारे प्लांट का कंपाइल करना स्टार्ट किया, और उसमें हमारे जो तीन या चार चीज़ों का हमने जो ध्यान रखा, पहला था कि प्लांट एंटीवायरल एक्टिविटी होना चाहिए, दूसरा हमारा ये होना चाहिए कि वो हार्ट डिजीजेज या कार्डियोवैस्कुलर डिजीज में उसका रोल होना चाहिए, रेस्पिरेटरी के अंदर उसका रोल होना चाहिए, एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी, और फाइनली हम कह सकते हैं जैसा कि मिनिस्ट्री ऑफ आयुष बार बार बता रही है कि इम्यूनिटी इन्हांस करेंगे तो मतलब पर्सन प्रोटेक्ट रहेगा फ्रॉम द कोरोना. तो हमने ये प्रॉपर्टी भी देखी कि प्लांट रसायना ड्रग है कि नहीं, रसायना मीन्स इम्यून बूस्टिंग ड्रग. तो उसमें से फिर हमने जो छः प्लांट थे उसमें से हम दो प्लांट पर नेरो डाउन हुए, जिसके अंदर हम कह सकते हैं ये सारी प्रॉपर्टी फुलफिल होती है. वो प्लांट है सोलेनम नाइग्रम और यूफोरबिया प्रोस्टेटा. अब सोलेनम नाइग्रम जो है वो प्लांट जनरली जो आम भाषा में इसको मकोई बोला जाता है, और आयुर्वेदिक लैंग्वेज इसमें काकामाची प्लांट बोला जाता है. ये प्लांट आयुर्वेदा के अंदर एज ए रसायना मेंशनड है, इम्यूनिटी एनहांसर, और इसकी जो प्रॉपर्टी आयुर्वेदा के अंदर जो मेंशन है, अगेन जो प्रॉपर्टी हमने कह सकते हैं जो साइंटिफिक लिटरेचर से जो हमने जो फाइंड आउट की थी, फार्माकोलॉजिकल बेस्ड जो रिसर्च होती है वो हमने आयुर्वेदा के अंदर देखी, जिसमें चरक संहिता, भाव प्रकाश निघंटू, देन आयुर्वेदिक फार्माकोपी ऑफ इंडिया, उसके अंदर प्लांट की सबसे पहले प्रॉपर्टी थी कि ये सोथा मीन्स इन्फ्लामेशन, कि ये इन्फ्लामेशन को ट्रीट करता है लिवर डिजीज़ के लिए, इन्फ्लामेटरी डिसऑर्डर, देन लिवर आपका ये टॉनिक एंड हार्ट डिजीज़ के लिए, एज वेल एज रेस्पिरेटरी, मतलब कुछ भी आपको सूखी खांसी वगैरह इस तरह की प्रॉब्लम है. तो ये प्लांट अभी नहीं, सालों से यूज़ किया जा रहा है. जो सबसे मेन जो चीज़ हमें इस प्लांट के देखने को मिली वो थी इसकी एंटीवायरल, जो हमने तीन या चार पेपर हमने ढूंढ के निकाले, उसमें ये प्लांट SCV हेपेटाइटिस सी वायरस और HIV इन वायरस के अगेंस्ट ये प्लांट बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, और एक टाइम ऐसा था कि इसका एक्सपोर्ट होता था HIV के लिए. और सबसे अच्छी बात जो थी कि ये जो HIV और HSV जो है, ये दोनों हमारे जो वायरस हैं ये सेम उसी फैमिली के वायरस हैं या उसी लाइन के वायरस हैं जिसका कोरोना आता है, मतलब सिंगल स्टैंडर्ड पॉजिटिव RNA.
तो कहने का मतलब एंटीवायरल जो है डायरेक्टली कह सकते हैं कि जो नेचर होता है वायरस का, और दूसरा हम कह सकते हैं इसका इन्फ्लामेशन, जैसा कि हमारे सर ने बताया था कि जो साइटोकाइन सर्ज होता है उसमें TNF अल्फा लेवल या जो सारे इन्हांस होते हैं, तो वो सारा कुछ ये कह सकते हैं आप कि मतलब उनको सप्रेस करता है। तो हार्ट डिजीज़ के अंदर ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, लिवर टॉनिक होता है, तो ये सारे प्रॉपर्टी हमने देखी। उसके बाद हम मॉलिक्यूलर डॉकिंग स्टडी पे गए इसकी, मॉलिक्यूलर डॉकिंग पे। लेकिन मॉलिक्यूलर डॉकिंग को हमने टारगेट किया जो सबसे मेन होता है हमारा AC2 एंजाइम, क्योंकि ये जो प्लांट है क्या कहते हैं जो हमारी पैथोफिजियोलॉजी जो कोरोना की है उसमें सबसे मेन चीज़ आती है कि हमारा वायरस की जो एंट्री होती है दैट इज़ थ्रू AC2 रिसेप्टर, जो हमारा स्पाइक एस प्रोटीन होते हैं हमारे वायरस के ऊपर, वो स्पाइक एस प्रोटीन हमारे बाइंड करते हैं थ्रू RBD जिसको बोलते हैं हम, हमारे जो AC2 रिसेप्टर होते हैं वहाँ पे करके अंदर एंट्री करते हैं, फिर उसका वहाँ पे रेप्लिकेशन होता है। तो मेन जो एंट्री होती है वायरस की सेल के अंदर दैट इज़ थ्रू दी AC2। तो हमने उस PDB-ID जो हमारी मॉलिक्यूलर डॉकिंग जिसको बोलते हैं, इन सिलिको स्टडी जिसको बोलते हैं, उसके अंदर हमने दो या तीन जो हमारे ये एंजाइम्स होते हैं जो PDB-ID जिसको हम बोल रहे हैं AC2, वो हमने इन सिलिको स्टडी की जो हमारे एक्सपर्ट्स होते हैं उनकी हेल्प से, तो उसमें हमने देखा कि जो ये प्लांट्स हैं 6 प्लांट हैं और हम फिर जो प्लांट में नैरो डाउन हुए 2 प्लांट के ऊपर, उसके जो भी फाइटोकॉन्स्टिटेंट हैं उसमें हमारे स्टेरॉयडल एल्कलॉइड ग्लाइकोसाइड आते हैं, स्टेरॉयडल सेपोनिन्स आते हैं, फ्लेवोनॉइड आते हैं, या तरह तरह के जो भी मेन फ्लेवोनॉइड कॉन्स्टिटेंट है या मेन कॉन्स्टिटेंट है, उसको हमने अराउंड 50 कॉन्स्टिटेंट हमने सिलेक्ट आउट किए। उन 50 कॉन्स्टिटेंट्स का हमने स्ट्रक्चर वगैरह ड्रा करके उनके मोल फाइल जनरेट करके हमने उनको इन सिलिको स्टडी का हमने स्टार्ट किया, जो कि हमारे काफ़ी दिनों से वो चल रही है। उसके बाद जब हमने देखा कि अमंग दी 40-50 कंपाउंड्स हमने देखा कि हमारे अराउंड 10 कंपाउंड जो कि बहुत ही मिराकुलस जिसको कह सकते हैं बाइंडिंग जो शो कर रहे हैं। देन उसके बाद हमने देखा कि इसके अंदर ORF8 का भी इन्वॉल्वमेंट होता है। ORF8 मतलब जो कि हाइपोक्सिया जिसकी वजह से जनरेट होता है हमारे सिस्टम के अंदर। तो हमने AC2 में जो हमारे अच्छा है उनको हमने ORF8 पे भी किया, और जैसा कि सर ने बताया कि 81 और 82 रिसेप्टर की इन्वॉल्वमेंट होती है, तो सेलेक्टिव कंपाउंड है 8-10 कंपाउंड जिनका हाई डॉकिंग स्कोर था उसको हमने अगेन 81 और 82 में डॉक किया। तो कहने का मतलब हमारी जो स्टडी स्टार्ट हुई मल्टीपल प्लांट से नैरो डाउन किया हमने 2 प्लांट से हमने उनका फाइटोकेमिकल इन्वेस्टिगेशन किया, फार्माकोलॉजिकल इन्वेस्टिगेशन किया, इन सिलिको स्टडी की, और कंक्लूजन क्या कि ये जो हमारे प्लांट्स हैं जो कि आप देख रहे हैं हमारे एक्सट्रैक्ट ऑलरेडी तैयार है, किसी भी हम मतलब मूवमेंट ऑफ इनको स्क्रीनिंग के लिए मतलब कर सकते हैं, लेकिन लॉकडाउन में हमें थोड़ा डिले हुआ है, लेकिन वी आर रेडी फ्रॉम एवरी एस्पेक्ट फ्रॉम एवरी एंगल। पूरी दुनिया में कोरोना के वायरस को लेकर जंग छिड़ी हुई है, हर एक देश एक दूसरे के प्रतिस्पर्धा में जुटे हुए हैं, हम आगे कौन पहले बनाएगा। हिंदुस्तान की तमाम कंपनियाँ भी इस तरह के वैक्सीन को लेकर अपने अपने काम में लगी हुई है। अब एक और जहां दिल्ली इंस्टीट्यूट ऑफ फार्मास्यूटिकल साइंसेज एंड रिसर्च यूनिवर्सिटी हर्बल दवाइयां तैयार कर रही हैं, उसके गुणवत्ता उसके क्वालिटी को लेकर और आने वाले दिनों में जो ये महामारी का जो एक दूसरा फेज आने वाला है उसको ध्यान में रखते हुए कितनी कारगर सिद्ध होगी। अगर मान ले 2 महीने के अंदर कोई वैक्सीन भी तैयार हो जाता है, उस वैक्सीन के मुकाबले आपका जो हर्बल मेडिसिन बनकर तैयार हो रहा है जिसमें आपके संस्थान का एक अहम योगदान है, वो कितना कारगर हुआ, कितने जल्दी मरीजों के कोरोना के बढ़ते मरीजों की संख्या में घटोत्तरी आने की उम्मीद है उसके सेवन से। देखिए सर, इसमें ऐसा है जैसा कि लिटरेचर बेस्ड स्टडी भी कह रही, न्यूज़ में हम डेली देख रहे हैं, हमारे ऑनरेबल वाइस चांसलर सर ने बताया कि कोरोना की एंट्री हुई है, अभी लंबे समय तक रहने वाला है, डेफिनेटली वैक्सीन आएगी लेकिन जो इंडिविजुअल पर्सन तक जाने में उसको अभी काफ़ी समय लगेगा। ऐसा नहीं कि वैक्सीन 3-4 महीनों में डिस्कवर हो रही है, उसमें भी टाइम लगना है, फिर जो एक एंड पर्सन जो एंड यूजर जो कह सकते हैं जहाँ पर जाने में भी समय लगेगा। लेकिन जो हर्बल मेडिसिन हैं जो हमारे कह सकते हैं जो कि होलिस्टिक अप्रोच रखते हैं बेसिकली होलिस्टिक अप्रोच। ये आपका ये ट्रायल फेज पर है या ऑलरेडी आपका तैयार हो चुका है? सर हमारा इन प्रोसेस है, हमारी तरफ से जो कहते हैं ना कि जैसे कहा जाता है कि लड़ाई तो बड़ी आसानी से जीती जा सकती है अगर हमारी तैयारी पूरी हो, तो हमारी तैयारी पूरी है, हम जल्दी हमारी पूरी जो टीम है ये आम लोगों के कॉमन यूज के लिए कब तक अवेलेबल होगा? अभी सर कहना ये मुश्किल है, लेकिन हम मतलब इसके डायरेक्शन में हम मतलब तेज़ी से बढ़ रहे हैं, लेकिन अभी इस मोमेंट पर हम कहें कि कब तक तैयार होगा ये। अगर VC साहब इजाज़त दे तो मैं एक क्वेश्चन इनके सामने ही कर लूँ। सर, इन्होंने डॉक्टर महावीर ने बताया कि ये बहुत ही अच्छे तरीका का इन्होंने वर्णन किया है और बहुत ही तरीके से उन विषयों को उठाया है कि हमारा जो हर्बल मेडिसिन तैयार हो रहा है वो आने वाले दिन में वैक्सीन से कहीं ज़्यादा कारगर सिद्ध हो सकता है, और आपने भी यह माना है कि अभी ये ट्रायल के फेज से दौड़ रहा है। मैं ये जानना चाहूँगा सर कि
इसकी इजाज़त आपको कब मिलेगी कि इसको एक ह्यूमन ट्रायल के रूप में इस्तेमाल के रूप में लोगों को तक पहुंचाया जा सके। हमने ये बात पहुंचाई है आगे और हम कोशिश कर रहे हैं कि जल्दी से जल्दी इसका ट्रायल मिले, लेकिन इसके लिए हमें कंपनी का भी होना होता है और इसका लार्ज प्रोडक्शन करना होता है, तो इसलिए एकदम आसान नहीं है। हमारा ये बेसिक वर्क हो चुका है। हाँ, उसके लिए जब ये कमेटी है, जो टास्क फोर्स है, वो लोग कन्विंस हो जाएंगे तो डेफिनेटली जल्दी से जल्दी होगा। तो टास्क फोर्स के लेवल पे आपका बेसिक वर्क क्या हुआ है? व्हाट इज द बेसिक वर्किंग एट लेवल ऑफ द टास्क फोर्सेस? वी हैव डन द प्रिलिमिनरी वर्क, वी हैव प्रिपेयर्ड द प्रोजेक्ट एंड वी हैव सबमिटेड द कंसेप्ट नोट आल्सो। सो हाउ मेनी फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैव शोन इंटरेस्ट टू ज्वाइन विद यू इन दैट मूवमेंट? राइट नाउ टू कंपनीज हैव शोन इंटरेस्ट। कैन यू लिस्ट आउट? Can no, we will not like to reveal it. Will be we cannot reveal this. This is against the ethics of the institution. It is against the ethics. So hardly will, how long it will take to come into the openly? If it is developed, then within 2 months it can come, once it is accepted. So is it required to get permission for those, any government authority? Yes, yes, without that we so can. For ICMA or DRDO is only applicable to authority? No, Ayush, DRDO, नहीं, DRDO नहीं आता है इसमें, DBT, ICMR, DBT, CSIR एंड दी आयुष, दीज आर द थ्री एंड देन CDSCO। सो कैन बी से इन द फील्ड ऑफ इन्वेंटिंग एंड डिस्कवरिंग सच ए मेडिसिनल हर्ब्स, दिस इज वन ऑफ द मेजर अचीवमेंट बींग डन बाय द DIPSRU, फर्स्ट टाइम इन इंडिया। वी विल नॉट से मेजर अचीवमेंट, बस इट इज ए मॉडेस्ट अचीवमेंट वी गॉट दैट यस वी कुड डिस्कवर। हाउ लॉन्ग एंड हाउ अर्ली इट विल बी अवेलेबल for the public? That we is will try our best. Sir, we will try our best. As a team, we so are come to the conclusion for the quality concern of the mind and the availability to the public. Yes, yes. This is soon to be going to launch in hope, the coming future. We can hope. Thanks a lot. Thank you.